बजाज पल्सर 180 है इसका, ये सीजर गेयर है। इसको हम लगाएंगे क्लच फिट करेंगे। ये 1 2 इस तरीके से इसके दांते को गिन लिया जाता है। एक इसमें लगा देंगे इस तरीके से। नीचे ये वाला जो निशान है, ये वाला करारी पे लगा रखा है और एक इस पे चैम्बर पे निशान है, ये आपस में मिलाए जाते हैं ये। और ये निशान है इसका पिस्टन की क्रैंक का, ऊपर जाता है, ये ऊपर ही रहना चाहिए, स्टेम लगता है ये। और इसको लगा देंगे यहाँ पे। इस तरीके से एक अंदर भी थी, लगा दिए। निशान आपस में हिलनी नहीं चाहिए, ऊपर ही रहना चाहिए इसको। गेयर लग गया और इसको हम निकाल लेते हैं वापस। अब लगाएंगे इसका एक कैप चाहिए। इसको लगा दिया है सीजर गेयर की कैप को। इस तरीके से होती है टेपर में ये, तो ऐसा अंदर को जाएगा। पहले ही कंप्लीट करके रखा हुआ है। तो टाइट उल्टी जोड़ी का नट होता है, इस पर निशान ही होता है, तो उल्टा चढ़ेगा ये ऐसे। स्प्रिंग लगाते हैं इसके ये क्लच की इसके बोल्ट टाइट कर लेते हैं। 5 बोल्ट होते हैं इसके। ज़्यादा सही बैठे हैं कि नहीं बैठे हैं, और नहीं तो प्लेट टूट जाती है टाइट करने में। ये इसको कुप्पा कहते हैं, चिलम भी कह देते हैं। ऑयल सप्लाई के लिए है, इंजन क्रैंक में ऑयल जाने के लिए। ये इसकी एक वाशल है, ये एक इसका नट है, ये लगा के इसमें लगा देते हैं। 3 बोल्ट होते हैं इसमें, 3 बोल्ट हैं इसमें लगाएंगे। कैसी करें इसका, ये ऑयल पंप है, ऑयल चलाने के काम आता है, जो नीचे लगता है यहाँ पे। ये 3 बोल्ट होते हैं ऑयल पंप के।